हाय फ्रेंड, मैं ओनिक मजुमदार और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल ओनिक मजुमदार बाइक मैकेनिक। आज हमारे पास है TVS राइडर। इसके इंजन से एक साउंड आ रहा है, आप लोगों को साउंड सुना के दिखा देता हूँ। बाइक को स्टार्ट कर लिया हम लोग। इसका साउंड के लिए हम लोग इसका जो है हेड का कवर खोलेंगे, इसका जो टीवी है वो चेक करेंगे, उसके बाद उसका टाइमिंग चेन चेक करेंगे। पहले हम लोग इसका जो टैंक है उसको उतार लेते हैं। तो देख सकते हैं हमारा जो कवर है उसको खोल लिया। इसका टाइमिंग चेन दिखा देता है, लूज है, बहुत ज़्यादा लूज है, इसलिए पहले जो स्टार्टिंग के वीडियो में तब बहुत कट का साउंड कर रहा था। अभी हम क्या करेंगे, इसका तो टाइमिंग चेन नया चेंज करेंगे। पहले इसके इधर 10 नंबर का नाट दे रखा है, इसको खोलेंगे। उसके बाद जो हमारा मैग्नेट का 17 नंबर नाट है इसको खोलेंगे। इसको खोलने के लिए लोग ऐसा मशीन आसानी से खुल जाता है, तो भी खोल लेंगे सबसे ज़्यादा हम लोग। लगता है हमारा टाइमिंग जो सेट हो गया। हमारा इधर जो एक डॉट दे रखा है इसको इसके साथ मिलाना है, और जो दोनों लाइन दे रखा है इसको सीधा रखना है। और जो मैग्नेट का जो टाइमिंग है, इधर आप लोगों को जो टी देखने को मिल रहा है इसको इसके साथ मैच करना है। जो हमारा टाइमिंग है वो प्रॉपर है। साथ ही साथ इसका जो टेपिट है उसको ढीला रखना है। दोनों टेपिट को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है, इसका टाइमिंग हो जाएगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका जो टाइमिंग से टेस्टनर है उसको लगाएंगे, मैग्नेट का नाइट टाइट करेंगे, कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आप लोगों को स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाएंगे। देख सकते हैं हमारा जो गाड़ी है उसको कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग इसको स्टार्ट करके आप लोगों को दिखाएंगे। इसका साउंड सुन सकते हैं आप लोग, साउंड बिल्कुल ओके है। अगर ऐसे आप लोगों को मैकेनिकल रिलेटेड वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो पे।